हेलो दोस्तों, एक बार फिर यूट्यूब चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कितने भी पुराना खांसी हो, आप अपमार्ग के उपयोग से पल भर में दूर कर सकते हैं। दोस्तों, करना क्या है, आपको 6 मिली अपमार्ग की जड़ को चूरन कर ले और 7 काली मिर्च को चूरन को दोनों को मिला ले। अपमार्ग की चूरन और काली मिर्च के चूरन को मिला ले और सुबह शाम ताजे जल के साथ सेवन करने से खांसी में लाभ होता है। अपमार्ग, अगर आपको कुकुर खांसी हो तो आपको करना क्या है, अपमार्ग पंचांग की भस्म बना ले, अपमार्ग को जला ले, उसकी भस्म तैयार कर ले। 50 मिलीग्राम भस्म में शहद मिलाकर सेवन करने से कुकुर खांसी ठीक होती है। अगर आपको बलगम खांसी हो गई है तो बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए अपमार्ग की जड़ चमत्कारिक रूप से काम करता है। आपको करना क्या है, 8-10 सूखे पत्ते को हुक्के में रख कर पीने से खांसी ठीक हो जाती है। कितना भी पुराना खांसी हो, अपमार्ग खांसी के लिए रामबाण का काम करता है। दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि मेरा वीडियो आप लोगों तक पहुंचता रहे। दोस्तों, अपमार्ग घास फूस नहीं है, यह महाऔषधि है। यह खांसी के लिए रामबाण है। दोस्तों, एक बार जरूर अपनाएं। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।